अरे भैया एक गोला बना दो ना। हाँ, इन्हें नया मोबाइल लिया और अपने को पार्टी तक नहीं दिया और गोला खा रहा अकेले अकेले। तुमको गोला खाना है क्या? हाँ तू टेंशन मत ले, अब देख उसको कैसा गड्ढे में उतारता हूँ। चल बस। अरे भाई दो गोले बनाओ तो। हाँ भाई, दो भाई। हाँ, सुना है 20 की नोट पीली आने लगी है। हाँ यार, सही हो रहा, मेरे पास पीली नोट आ गई। और भाई मेरे घरे तो हरी नोट है। ये देखो। लो भैया इसमें से काट लो।